बनाएं ब्रेड के दही बड़े। 3 उबले हुए आलू लिए, छील कर पैन में डालकर मैश किया, मसाले डालकर स्टफिंग तैयार की। 4 ब्रेड साइड से कटिंग करी। ब्रेड सॉफ्ट हो जाए इसलिए दही पानी के छींटे दिए। ब्रेड के अंदर स्टफिंग डाली और गोल शेप में तैयार कर ली। दही के अंदर नमक चीनी डालकर मट्ठा तैयार किया और लाल चटनी हरी चटनी के साथ दही के साथ सर्व किया। बन गए ब्रेड के दही बड़े। खाने में बहुत ही अच्छे बने। बाय बाय।